अंगूठे को अपनी जो राइट साइड का नोस्ट्रल है उस पे रखेंगे, बंद करेंगे और दूसरी साइड से हवा खींचेंगे। अब इससे उंगलियों से दूसरी साइड का ये जो नोस्ट्रल है उसको बंद करेंगे और जिससे ये अंगूठे से बंद किया था उससे बाहर निकालेंगे। देखिए कैसे। अब इससे भरेंगे। तो ये भी आपको 5 मिनट करनी है।